तो हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है सिकंदर मंसूरी। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम रिव्यू करेंगे बॉश 9 केजी फ्रंट लोडिंग वॉशिंग मशीन। बॉश में दोस्तों 9 केजी फ्रंट लोडिंग में एक नया मॉडल आया है। आज के इस वीडियो में हम इसी मॉडल का रिव्यू करने वाले हैं और इस मशीन का जो मॉडल नंबर बाइंग लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां से आप ये मॉडल का प्राइस भी चेक कर सकते हो या फिर आप बाय भी कर सकते हो। तो दोस्तों टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये है बॉश की नई फ्रंट लोडिंग वॉशिंग मशीन। दोस्तों इस मशीन की जो कैपेसिटी है वो है दोस्तों 9 केजी की। इस मशीन की जो अगर मैं कलर की बात करूँ तो ये नेवी ब्लू टाइप का कलर है। मैट फिनिशिंग है, जो फिनिशिंग की बात की जाए शाइन नहीं है ना, ग्लोसी है, मैट टाइप की फिनिशिंग देखने को मिल जाती है। लुक अच्छा है, लुक की बात की जाए तो काफ़ी अच्छा लुक है। क्रोम फिनिशिंग देखने को मिल जाती है और ये नया मॉडल है बॉश का। अगर इस मॉडल की अगर मैं प्राइस रेंज की बात करूँ तो ये मॉडल दोस्तों आपको काफ़ी आसानी से मार्केटिंग में आपको 43-45,000 की रेंज में इजीली मिल जाता है, 45-46। तो प्राइसिंग आपको हर जगह थोड़े बहुत ऊपर नीचे देखने को मिल जाते हैं। ऑनलाइन थोड़े कुछ प्राइसिंग अलग देखने को मिलेंगे, ऑफलाइन थोड़े कुछ प्राइसिंग आपको अलग से देखने को मिल जाते हैं। सीरीज़ 8 है, सीरीज़ की बात की जाए तो सीरीज़ 8 का ये मॉडल है। और दोस्तों अगर आप कोई भी फ्रंट लोडिंग वॉशिंग मशीन बाय करते हो, यानी अगर आप फर्स्ट टाइम यूज़र हो फ्रंट लोडिंग वॉशिंग मशीन का, तो आपको एक बात का ज़रूर ध्यान देना है, आपके यहाँ वाटर प्रेशर रिक्वायरमेंट है, यानी वाटर प्रेशर होना चाहिए। मान लीजिए बहुत से लोग क्या करते हैं दोस्तों, टॉप लोडिंग यूज़ करते हैं, फिर उन्हें पता नहीं होता कि फ्रंट लोडिंग के लिए प्रेशर चाहिए या नहीं चाहिए, फिर वो ऑनलाइन परचेसिंग कर लेते हैं तो बोलते हैं मशीन चली ही नहीं रही है। फिर ऐसे में करना ये होता है कि उनको अलग से एक बूस्टर पंप लगाना होता है, जो कि ऑलमोस्ट 5,000 to 7,000 का अलग से खर्चा आता है। तो एक्चुअली फ्रंट लोडिंग के लिए वाटर प्रेशर मस्ट है। मशीन पानी जो है कम लेगी, यानी पानी की खपत कम करेगी, लेकिन जितना भी पानी लेगी वो प्रेशर में ही लेगी, मतलब प्रेशर रिक्वायरमेंट है। बॉश ब्रांड की बात की जाए तो बॉश दोस्तों फ्रंट लोडिंग वॉशिंग मशीन में काफ़ी ज़्यादा एक्सपर्ट ब्रांड है, सालों से वॉशिंग मशीन बना रही है। तो दोस्तों देखिए ये है 9 केजी की मशीन, ये इसका ड्रम साइज़। मान लीजिए अगर आप कोई टॉप लोडिंग यूज़ कर रहे हो और आप फ्रंट लोडिंग का ड्रम साइज़ देखते हो तो आपको फ्रंट लोडिंग का जो ड्रम साइज़ है वो आपको छोटा ही लगेगा। आपको ऐसा लगेगा भाई क्या ड्रम साइज़ है, तो बहुत ही छोटा है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। एक्चुअली फ्रंट लोडिंग के ड्रम साइज़ ऐसे ही होते हैं क्योंकि इसमें पानी का कम रिक्वायरमेंट होता है। और इसके डायमेंशन की अगर मैं बात करूँ तो 24x24 24 इंच का इसका विड्थ है, 24 इंच का डेप्थ है डोर तक आगे तक। और हाइट की बात की जाए तो इस मशीन की हाइट है 34 इंच की। तो ये आपके पास कोई स्लैब है किचन में तो इस स्लैब के नीचे इजीली फिट हो जाती है मशीन। किसी भी फ्रंट लोडिंग के अंदर अगर हम वॉशिंग क्वालिटी की बात की जाए तो डम्बल वॉश मिलता है आपको। दोस्तों फ्रंट लोडिंग में फैब्रिक प्रोटेक्शन काफ़ी अच्छा मिलता है, यानी कपड़ों की शाइन वगैरह नहीं जाती है और कपड़ों में उतना स्क्रब नहीं आता, जिससे कपड़े ख़राब नहीं होते हैं। और फ्रंट लोडिंग में आपको वॉशिंग क्वालिटी काफ़ी अच्छी मिलती है। आज की तारीख में कपड़े इतने महंगे हो रहे हैं, एक्सपेंसिव गारमेंट है आपके, तो आपके एक्सपेंसिव गारमेंट को मेंटेन रखती है फ्रंट लोडिंग। ये डिटर्जेंट ट्रे है जिसमें आपको डिटर्जेंट डालना पड़ता है, जैसे आप लिक्विड फॉर्म में या पाउडर फॉर्म में डाल सकते हो, और मिडल वाले बॉक्स में आप कंफर्टर डाल सकते हो, सॉफ्टनर भी बोल सकते हो जिसको। बॉश की फ्रंट लोडिंग की बात की जाए तो ये वाला मॉडल दोस्तों स्टीम वॉश के साथ में आ रहा है। अगर आपको गारमेंट में हाइजीन वॉश की रिक्वायरमेंट है तो स्टीम वॉश वाला प्रोग्राम सेलेक्ट करोगे तो आपके कपड़ों में जितने भी एलर्जेंस एंड बैक्टीरिया होंगे पूरी तरीके से रिमूव हो जाएंगे। आपको अगर फटाफट वॉश करना है तो आपको इसमें क्विक वॉश का प्रोग्राम भी मिल जाता है। क्विक वॉश, कॉटन, स्टीम वॉश, शर्ट रिंस ऑनली करना है, या वुलन डेलिकेट कपड़े हैं। ये इसका टच पैनल, जहाँ से आप यहाँ पे सारी चीज़ें कस्टमाइज़ कर सकते हो, जैसे कि आरपीएम कस्टमाइज़ करना है, आपको टेम्परेचर कस्टमाइज़ करना है। और इसमें दोस्तों आपको एंटी रिंकल और एंटी टेंगल वाला प्रोग्राम भी मिल जाता है। एंटी रिंकल और एंटी टेंगल क्या होगा, जो एंटी टेंगल अगर आप यूज़ करते हो वॉशिंग के टाइम पे बटन प्रेस करते हो तो कपड़ों में जो टैंगल्स आएंगे काफ़ी हद तक टैंगल्स नहीं आएंगे। और एंटी रिंकल वाला अगर आप बटन प्रेस करते हो टच वाला कब वॉशिंग के टाइम पे जो कपड़ों में जो रिंकल्स वगैरह आते हैं ना, तो काफ़ी हद तक रिंकल्स कम हो जाते हैं। ऐसा नहीं कि 100% रिंकल नहीं आएंगे या 100% रिंकल रिमूव हो जाएंगे। रिंकल जो रहेंगे काफ़ी हद तक रिमूव हो जाएंगे, रिंकल्स वगैरह नहीं आएंगे, कम ही रिंकल्स आएंगे। और इसकी वारंटी की बात की जाए तो बॉश के फ्रंट लोडिंग में मिलती है दोस्तों इसमें 3 ईयर्स की कंप्लीट वारंटी एंड 12 ईयर्स की मोटर की वारंटी आती है। फिलहाल बॉश की अभी जो फ्रंट लोडिंग वाली मशीन होती है इंडिया में ही मैन्युफैक्चरिंग हो रही है। पहले बाहर से मैन्युफैक्चरिंग होकर आती थी, अभी तो फिलहाल इंडिया में ही ये मशीन मैन्युफैक्चरिंग की जा रही है। दोस्तों बॉश की इस फ्रंट लोडिंग वॉशिंग मशीन के अंदर जो मोटर यूज़ किया है इसका नाम है वेरियो इन्वर्टर मोटर, यानी एक इन्वर्टर मोटर है, ब्रशलेस मोटर, जिसकी मदद से दोस्तों एनर्जी एफिशिएंसी काफ़ी मेंटेन रहेगा, यानी पावर सेविंग अच्छी होगी। मशीन के अंदर वाइब्रेशन एंड नॉइस लेवल काफ़ी कम होगा कंपेयर टू इनके प्रीवियस मॉडल, तो काफ़ी ज़्यादा स्मूथली आपको इसका परफॉर्मेंस देखने को मिलने वाला है।
इस मशीन का अगर मैं परफॉर्मेंस की बात करूँ तो परफॉर्मेंस वाकई में बहुत अच्छा है दोस्तों। आपको ये मशीन कैसी लगी, आपकी राय प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना दोस्तों। और इसका मॉडल नंबर मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर लूँगा, जहाँ से आप बाय भी कर सकते हो।